देखो देखो ये फर्जी बाबा घर में घुसकर अकेली लड़की घर में देखकर कहता है, बाबा को भोजन करा बेटी, तेरी सभी मनोकामना पूरी होगी। लड़की कहती है, बाबा आप 1 मिनट रुको, मैं अभी खाना लाती हूँ। लड़की जैसे ही जाती है, ढोंगी बाबा तो बच्चे को बेहोशी की दवा देकर झोले में भर लेता है और यहाँ से जाने लगते हैं। तभी लड़की आ जाती है और कहती है, अरे बाबा कहाँ जा रहे हो? ये लो मैं आपके लिए स्वादिष्ट भोजन लाई हूँ। ढोंगी बाबा कहते हैं, तूने हमें निराश किया है, अब हम तेरे यहाँ का भोजन नहीं करेंगे, मना करके यहाँ से जाने लगते हैं। तभी लड़की का भाई आ जाता है और कहता है, अरे ढोंगियों झोले में क्या रखा है, मुझे दिखाओ। लड़का जैसे ही बोरी खोलता है तो उसमें से तो उसका छोटा भाई निकलता है। आगे इस इंस्पेक्टर ने दोनों बहरूपियों के साथ जो बहुत बुरा किया, लेकिन उसके पहले मेरे भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अंत में वह लड़का इन दोनों को थाने लेकर जाता है।